हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इंग्लिश टाइपिंग को देखेंगे जो कि बिहार बेल्ट्रॉन एग्ज़ाम या एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम जिसमें टाइपिंग होगा उसके लिए इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, हम इसमें 500 वर्ड्स को टाइप करके देखेंगे और देखेंगे कि कितना समय लग रहा है और इसमें एक्यूरेसी कितना आ रहा है और टाइपिंग स्पीड कितना आ रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो 500 वर्ड कैरेक्टर्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम सिलेक्ट करते हैं 500 और इसको चलिए शुरू करते हैं टाइपिंग को। और फ्रेंड्स, इसमें जो भी लेटर यदि गलत टाइप होगा तो उसको रेड कलर से अंडरलाइन कर देता है। तो चलिए शुरू करते हैं टाइपिंग को। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं इसमें मेरा 500 वर्ड को टाइप करने पर इसमें 35.57 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड आ रहा है। और फ्रेंड्स, इसमें देख सकते हैं 2 मिनट 48 सेकेंड और 36 आ रहा है। और फ्रेंड्स, एक्यूरेसी है 96.79%। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो आप तक पहुंचती रहे।